बच्चों, आज मैं तुम्हें अलग अलग कोल्ड ड्रिंक की आइसक्रीम बनाकर खिलाऊंगा। बेटा, सब लोग पीछे हो जाओ। अंकल जी, कल आपने स्टिंग की आइसक्रीम बनाई थी, वो बहुत ही खराब बनाई थी। अरे बेटा, आज देख लेना, मैं बहुत ही अच्छी आइसक्रीम बनाऊंगा। अब इसमें दूध डाल देता हूँ। अंकल जी, इसे तो देखकर ही मुंह में पानी आ गया। बच्चों, बस थोड़ी देर और वेट करो, बनने ही वाला है। अंकल जी, आप इतनी मेहनत करके आइसक्रीम बनाते हो और हम सबको फ्री में भी खिलाते हो, फिर भी कोई लाइक सब्सक्राइब नहीं करता है। नहीं बच्चों, ऐसी बात नहीं है। देख लेना, आज सभी लोग वीडियो लाइक करके चैनल सब्सक्राइब करेंगे और कमेंट करके बताओ आप कौन से स्टेट से हो। फाइनली बच्चों, आइसक्रीम बन गई। अब आप सभी लोग खाकर बताओ आइसक्रीम कैसी है।